ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. उल्हास नगर महापालिकेच्या मुख्यालयची इमारत अति धोकादायक झाली असून तातडीने मुख्यालय इतरत्र हलवून नवीन इमारतीच्या बांधकामास सुरुवात करण्याची सूचना पालकमंत्री एकनाथ शिंदे यांनी पालिका आयुक्तांना दिलीत. त्यामुळे धोकादायक इमारतीमध्ये राहणाऱ्या रा नागरिकांत प्रमाणे पालिका अधिकारी आणि कर्मचारी देखील जीव मुठीत घेऊन नागरिकांची कामं करत असल्याची गंभीर बाब आमदार कुमार ऐलानी यांनी जिल्हा नियोजन समितीच्या बैठकीत उघडकीस आणली आहे मुख्यालयाचा कारभार पर्यायी जागेत हलवण्याचे निर्देश आणि क्लस्टरच्या माध्यमातून हा प्रश्न सोडवावा अशी सूचनाही त्यांनी केली आहे

त्या क्लस्टरचा आकार पण कमी केला छोटा केला ना बरोबर आणि पैसे रेकणार की टेन पर्सेंट रेडी रेकनरच्या दहा टक्के आपण केलं कारण पूर्वी निर्णय घेतला होता परंतु लोक पैसे भरू शकत नव्हते कारण ते परवडेबल नव्हते मग आपण लोकांच्या मागणीनुसार लोकांना परवडतील असा निर्णय घेतला आहे मग तो तुम्ही त्याचा हे करा ना ते आपण निर्णय घेऊन झालोय आहे हा सर प्रक्रिया सुरू केलेली आहे सर आपण हा प्रक्रिया सुरू केली तुम्हाला युआरपी तयार करायला लागतील क्लस्टर तयार येस सर <scooping> येस सर जसं ठाणे महापालिकेने केले तुम्ही कमिशनर एक माणूस त्यांना द्या म्हणजे ते तिथं त्यांचं राबवतील म्हणजे त्याला एक एक क्लस्टर तयार करतील त्या त्या परि जागेच्या उपलब्धतेनुसार म्हणजे काय होईल यांचं हे उल्लासनगर का बिल्डिंग पढ़ना सगड़ा करिए शुरू करना आपने जैसा जैसा बोला वैसा अपन तो डाल के बड़ बड़। अभी सिर्फ शुरू करना चाहिए मैडम को सर ये आले सर शुरू करना चाहिए उल्लासनगर का शुरू की बिल्डिंग यूएमसी की कारपोरेशन की बिल्डिंग धोखादायक है उसके लिए फंड चाहिए ऐसा नहीं मैडम नहीं आई है और स्टाफ स्टाफ बैठे हैं पहले से डीपीडीसी बिल्डिंग के लिए जो धोखादायक है कारपोरेशन पूरा स्टाफ रहता है पांच सात सौ कभी तो भी गिर जाएगी तो मैडम भी नहीं है दूसरे स्टाफ भी बैठे हैं उसके लिए थोड़ा सोचिए थोड़ा रिडेवलपमेंट के लिए फंड दीजिए सर आप प्रस्ताव पाठ सर पर गरज आए सर खूब बिकट अवस्था इमरजेंसी है साहब वो उसके लिए कैसे में पंजे ग्रुपायनची इमारत होणार सर तर अतिशय म्हणजे लवकरात लवकर पाहिजे हो सर त्याच्यासाठी आम्ही प्रस्ताव तयार केला प्रस्ताव तयार केलेला आहे मागच्या वेळेस प्राथमिक प्रस्ताव आपण सादर पण केला होता सर दोनशे कोटीचा आता पूर्ण प्लॅन पण रेडी आहे सर ऑल्टरनेट जागा पण आपल्याला मिळालेली आहे सर आम्ही लगेच शिफ्ट पण करू शकतो तातडीने जर निधी उपलब्ध झाला सर लगेच जिथे आहे तिथेच करायचंय तिथेच ऑल्टरनेट जागा मिळालेली आहे सर शिफ्ट करण्यासाठी

त्यांनाही धोका असल्याची टिप्पणी आयलानी यांनी करून प्रशासनाचे वाभाडे काढले यावेळी माजी मंत्री रवींद्र चव्हाण यांनी इतर किती धोकादायक आहे याची माहिती देऊन नवीन इमारतीची बांधणी आणि तातडीने मुख्यालय इतरत्र हलवण्याच्या सूचना केल्या या ऐकून संपूर्ण सभागृह अवाक झालं आणि मुख्य उपमुख्यमंत्री शिंदे यांनी तातडीने मुख्यालयाचा कारभार पर्यायी जागेत हलवण्याचे निर्देश दिले तसेच नवीन इमारत उभार दोनशे कोटी का प्राथमिक प्रस्ताव शासना साजर असेल तर मंजूरी दिली जाए स्पष्ट के देखिए उनतीस एक दो हजार पच्चीस बुधवार के दिन ठाणे में डीपीडीसी की श्री एकनाथ नाथ शिंदे हमारे उपमुख्यमंत्री जी और ठाणे जिले के पालक मंत्री जी की अध्यक्षता में डीपीडीसी की मीटिंग हुई जिसमें आमदार कुमार अलानी जी ने पहले तो रेगुलराइजेशन का मुद्दा उनके सामने उठाया कि उल्लासनगर महानगर पालिका रेगुलराइजेशन का काम बिल्कुल ठप पड़ा है जिसको प्रोरिटी पे चालू करना चाहिए और हाल ही में जो ड्रेनेज के वजह से काफ़ी रोड खराब हो गए हैं उसके वजह से सभी रोड सीमेंट कंक्रीट के बनने चाहिए उसके बाद में एम से हमको जो पानी कम मिल रहा है वो पानी की क्वांटिटी पचास एम बढ़ानी चाहिए साथ में उल्लासनगर महानगर पालिका को अपना पानी का सोत्र ओन सोर्स ऑफ वाटर होना चाहिए और मुद्रांग शुल्क में हमने जो अभय योजना में केसेस जमा किए हैं वो जल्द से जल्द उनके पेपर्स मिलने चाहिए साथ में उल्लासनगर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की बिल्डिंग बहुत पुरानी हो गई है उसको वापस बनाने के लिए आ, फंड की जो है वो विनंती उप मुख्यमंत्री जी से की गई थी इन सभी मुद्दों पर उन्होंने बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है और लगभग 200 करोड़ का फंड उन्होंने सेंक्शन करने की बात की है कि हम उल्लास नगर म्यूंसिपल कॉरपोरेशन की नई बिल्डिंग बनाने के लिए 200 करोड़ रुपये का फंड हम देंगे इसके साथ में उन्होंने उल्लास नगर कमिश्नर को भी इंस्ट्रक्शंस दिए हैं कि जो बिल्डिंगें गिर चुकी हैं या गिरने वाली हैं या रेगुलाइजेशन के जिनके प्रपोज़ल पेंडिंग पड़े हैं उनको टॉप प्रोरिटी पे लेके वो प्रपोज़ल को मंजूरी दी जानी चाहिए जैसे उन बिल्डिंगों की रीडेवलपमेंट जल्द से जल्द हो साथ में ओन सोर्स ऑफ वाटर का भी उन्होंने बताया है कि हम जल्दी ही सेंक्शन करेंगे और पानी बढ़ाने का भी मुद्दा वो हम जल्दी शासन की लेवल पे एक मीटिंग लगेगी और अभय योजना में जो मुद्रांक शुल्क में कैसे जमा किए गए थे उल्लासनगर के रहवासियों के वो जल्द से जल्द उन्होंने वहाँ अधिकारियों को इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि उनके पेपर्स जल्द से जल्द उनको दिए जाए एक सफल मीटिंग रही हालांकि आमदार अभी तक इन बातों से उभरे नहीं हैं लेकिन फिर भी उन्होंने अपने फर्ज को तवज्जो देते हुए उसको इмпортант्स देते हुए और अपने कार्य में जुट गए हैं और मैं समझता हूँ ये सभी मुद्दे आगे आने वाले दिनों में शहरवासी इसका फायदा लेंगे। निखिल जवान स्वानंद मीडिया उलासनगर ताजा ख़राबूड़ी सेटिस्स वानंद न्यूज़ला सब्सक्राइब करा अन्य बेल आइकॉन ऊपर क्लिक करा